prohibited wrongly by taking up state court. Write down the purpose. It is basically it is basically an arrangement for producing a very high potential difference of the order of several million volts say 10 million volts that is 10 megavolts. Next, write down principle of pentagram generator. Principle of pentagram generator. Principle of pentagram generator is that large amount of charge can be placed on the outer surface of the spherical shell. On the outer surface of a spherical shell to increase its potential. To a very high value by transferring some charge to it. By transferring some charge to it. Next slide is the user. First user. The beam of positively charged accelerated particles. The beam of positively charged accelerated particles produced by it is used to trigger the nuclear reaction. Second point, it is used to accelerate charged particles like neutrons and protons.
third one is beta. Accelerated beam, accelerated particle beam produced by it are used to break atoms from various, is used to break atoms for various experiments in physics. Fourth point likho. In medicine, beam of positively charged particles are used to treat cancer. Next, we will limitations. Limitations. Number one. It can accelerate only charged particles. And not uncharged particles. Second point, charges move along one route only. Charges move along one route only. And do not follow multiple paths. Last one, they are now largely obsolete. Obsolete because other modern accelerators produces much higher energy. इसके बेटा यूजेस, लिमिटेशंस, प्रिंसिपल एंड पर्पस. ठीक है, प्रिंसिपल और पर्पस आई विल एक्सप्लेन यू नाउ, राइट. बट यूजेस और लिमिटेशन इसके आपको वेरी क्लियरली इंग्लिश समझ में आ गई होगी, राइट. बेसिकली इट इज अ पार्टिकल एक्सेलरेटर. आई वांट टू एक्सेलरेट द स्पीड ऑफ द मास. I have to put that mass into the engine, in the periphery of the engine, then mass can be accelerated. For example, if I want to accelerate my mass, either I can run, but I am having one limitation. मैं एक particular acceleration तक ही run कर सकता हूँ, उससे ज़्यादा speed से run नहीं कर सकता. If I want to increase my speed to 100 meters per या 100 kilometer per hour, manually I cannot do that. For that, I have to sit in a device. Called vehicle, and I can accelerate my velocity.
कार के अंदर मैं अपनी स्पीड को मैक्सिमम से मैक्सिमम आई कैन टेक इट टू 150 और 200 नॉर्मल कार्स व्हिच आर रनिंग ऑन इंडियन रोड्स मैक्सिमम से मैक्सिमम 200 नॉट मोर देन दैट बट इफ आई वांट टू मेक माय स्पीड मोर देन 200 आई हैव टू यूज द जेट इफ आई यूज द एरोप्लेन एरोप्लेन फ्लाइज एट अ स्पीड ऑफ 1000 किलोमीटर पर आवर लाइक दैट Similarly, if I want to accelerate a charged particle, helium particle, HE positive particle, these particles are used for the start of nuclear reaction. जैसे हमारे को nuclear fusion reaction करना है, nuclear fusion reaction के अंदर हम क्या करते हैं? एक uranium का atom लेते हैं. Uranium के atom का size बहुत बड़ा होता है और ये बहुत unstable होता है. अगर जैसे मेरे को nuclear reaction को carry forward करना है, I have to hit some पार्टिकल विद इट जब मैं इसको इसके साथ हिट करवाऊंगा तो ये यूरेनियम एटम दो डॉटर न्यूक्लियस के अंदर ब्रेक डाउन होगा ठीक है कब ब्रेक डाउन होगा जब इसके ऊपर कोई चार्ज पार्टिकल या कोई पार्टिकल आके हिट करेगा और उसकी हिटिंग की वेलोसिटी बहुत ज्यादा होनी चाहिए तभी न्यूक्लियर रिएक्शन स्टार्ट होती है आइदर इट कैन बी अ न्यूट्रॉन प्रोटॉन हीलियम पार्टिकल ठीक है एनी पार्टिकल हमारे को हिट करवाना डिफरेंट रिएक्शन के अंदर यूज होता है या ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर के लिए हमारे को पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स चाहिए एक्सेलरेटिव चार्ज पार्टिकल्स चाहिए टू किल द कैंसर सेल्स तो इसके डिफरेंट डिफरेंट यूजेस हैं इंडस्ट्री के अंदर और ये जो सा पार्टिकल एक्सेलरेटर आप देख रहे हो दिस इज द फर्स्ट टाइप ऑफ पार्टिकल एक्सेलरेटर ठीक है इसका जो सा साइज है इट इज द साइज ऑफ अ बिल्डिंग साइज ऑफ अ बिल्डिंग आप इमेजिन कर सकते हो कि जो सा ये डोम है इस जो सा डोम का साइज है इट इज सेवरल Several meters, 10 to 12 meters radius, and you can imagine the size. It is a very, very big building in the atmosphere. अब हम पार्टिकल को एक्सेलरेट करना है, right? साइंटिस्ट ने काफी ज्यादा सोचा ठीक है वी आर नॉट एबल टू फाइंड हाउ टू एक्सेलरेट अ चार्ज पार्टिकल ठीक है अब इसके अंदर कंसेप्ट क्या है How this Vandegraaff generator works? देखो हमने लेट्स से किसी बॉडी को चार्ज देना थोड़ा सा चार्ज हम दे सकते हैं थोड़ा सा चार्ज हम दे सकते हैं फॉर एग्जाम्पल मेरे को मेरे पास एक कंडक्टिंग बॉडी है मेरे पास एक कंडक्टिंग बॉडी है और उसको मेरे को चार्ज करना है आपने बोला कि सर हमने चार्जिंग के तीन मेथड सीखे थे जब हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट किया था दैट वॉज सर बाई फ्रिक्शन या बाय कंडक्शन या बाय इंडक्शन फ्रिक्शन के अंदर अगर मैं देखे ये हमारे पास ग्लास का बना हुआ मटेरियल अगर मैं इसको सिल्क रोप से रख करूंगा तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा या सर अगर इस बॉडी में ये मेटेलिक बॉडी है अगर मैं इसको चार्ज करना मैं करता हूँ सर इसके सराउंडिंग में एक चार्ज बॉडी लेकर आता हूँ इस चार्ज बॉडी को इसके साथ टच करूंगा इसको साथ टच करने से कुछ चार्ज इसके ऊपर भी आ जाएगा तो ये भी बॉडी चार्ज हो जाएगी या बाय इंडक्शन ऑफ मेथड बाय विदाउट टचिंग आई कैन चार्ज अ बॉडी बट वो मैं वो ज्यादा स्मॉल वैल्यू से बॉडी को चार्ज कर सकता हूं और यहां पर अभी हमने जब देखा कि हमारे को पोटेंशियल कितना चाहिए सेवरल मिलियन वोल्ट्स अगर लेके अगर मैंने तो बोल दिया किसी को पैसा देना है ठीक है ऐसे ही किसी को पैसा देना है ठीक है ज्यादा से ज्यादा वी कैन गिव इट 10 रुपीज 20 रुपीज और 500 रुपीज अगर कोई बोले कि भैया आप मुझे 2 करोड़ रुपया दे दो नहीं इट इज अ डिफिकल्ट इट इज अ डिफिकल्ट सिमिलरली थोड़ा बहुत चार्ज लेकर आना है दैट इज ओके थोड़ा बहुत पोटेंशियल लेकर आना है 10 वोल्ट का 20 वोल्ट का पोटेंशियल आ जाएगा नॉर्मल मेथड से बट अगर हमारे को 10,000 वोल्टेज का लेकर आना इतना ज्यादा वोल्टेज लेकर आना तो बहुत ज्यादा चार्ज चाहिए दिस इज नॉट अ इजी टास्क तो अब वेंडीग्राफ जनरेटर को बनाने के लिए इसके पीछे दो कंसेप्ट लग रहे हैं ठीक है दो कंसेप्ट हम सीखेंगे वो दो कंसेप्ट कौन से हैं एक कंसेप्ट है ऑफ पॉइंटेड ऑब्जेक्ट ठीक है पॉइंटेड ऑब्जेक्ट वो क्या कंसेप्ट है कि जो सर पॉइंटेड एज होता है वहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है ज्यादा होती है
pointed edge. Surface charge density is more. Surface charge density is more. इसका क्या मतलब? मैंने पहले भी बताया था आपको कि बेटा अगर हमारे पास एक स्फीयर है, अगर मैं इसको कोई चार्ज देता हूँ तो इसके ऊपर जो सब चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा इसके सरफेस के ऊपर, दैट इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, और इसके हर पॉइंट पर जो सरफेस चार्ज डेंसिटी होगी दैट इज सिग्मा, दैट इज कॉन्स्टेंट. चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा. यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड का समझते ना मतलब, दैट इज होमोजीनियस मिक्सचर एंड हेट्रोजीनियस मिक्सचर व्हिच स्टडीज इन केमिस्ट्री. होमोजीनियस मिक्सचर ही यानी कि अगर उसको मैं किसी जगह से भी उठा के देखता हूँ तो उसका कंसेंट्रेशन हर जगह पर बराबर है, और हेट्रोजीनियस मतलब अगर मैं एक जगह पर उठाऊं ठीक है वहां पर कंसेंट्रेशन कुछ एक पर्टिकुलर चीज का ज्यादा है और दूसरी जगह पर कम, दैट इज हेट्रोजीनियस मिक्स. तो अगर मेरे पास एक यूनिफॉर्म स्फीयर है, यूनिफॉर्म स्फीयर में अगर मैं चार्ज दूंगा ये चार्ज क्या होगा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा पूरे सर्फेस के ऊपर, हर जगह पर चार्ज उसका होगा, दैट इज यूनिफॉर्म. बट अगर हमारे पास एक ऐसा स्फीयर है जिसके एक जगह पर उसमें रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा है और एक जगह पर रेडियस ऑफ कर्वेचर कहीं पर कम है, अगर मैं इसको चार्ज देता हूं अब ये चार्ज सरफेस के ऊपर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा. चार्ज ज्यादा कहां पर आएगा? जहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, कम है. क्योंकि सिग्मा किसके ऊपर होता है, दैट इज इक्वल टू चार्ज अपॉन एरिया. अगर मैं इसका एरिया देखूं, इसका एरिया कितना आएगा, दैट इज 4 पाई आर स्क्वायर. पर अगर रेडियस का वैल्यू, अगर मैं सिग्मा का वैल्यू देखता हूं, दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सिग्मा, इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर. तो यानी कि जहां पर रेडियस ज्यादा होगा वहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होगी, कम होगी. वहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होगी, कम होगी. पर जहां पर रेडियस कम होगा वहां पर सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी. यानी कि वहां पर ज्यादा चार्ज कंसेंट्रेटेड होगा. सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर एक यहाँ पर ये कर्व देख रहा हूँ, अगर यहाँ पर कर्व का रेडियस देखता हूँ तो मेरे को लग रहा है कि ये कुछ कर्व का रेडियस कुछ ये है कैपिटल आ रहा है, और यहाँ पर लेट से अगर मैं इस जगह पर कर्व का रेडियस देखता हूँ तो यहाँ पर कर्व का रेडियस लेट से स्मॉल आ रहा है. तो अगर लेट से मैं यहाँ पर बॉडी को चार्ज देता हूँ ठीक है, यहाँ पर इस बॉडी को, इस कंडक्टिंग बॉडी को चार्ज देता हूँ तो इस जगह पर चार्ज का कंसेंट्रेशन क्या होगा, ज्यादा होगा. यहाँ पर ज्यादा चार्ज एक्युमुलेटेड होगा क्योंकि यहाँ पर रेडियस का मैं एज कम्पेयर टू यहाँ के, यहाँ पर भी चार्ज आएगा बट यहाँ पर डेंसिटी क्या होगी, चार्ज की कम होगी. तो पॉइंटेड एक्स पर चार्ज डेंसिटी क्या होती है, ज्यादा होती है. इसीलिए हमने एक बार लाइटनिंग कंडक्टर को भी डिस्कस किया था कि जो सा हमारे पास लाइटनिंग कंडक्टर लगा होता है उसके ऊपर जो उसका एज होता है वो क्या होता है, टिप होती है, इट इज अ पॉइंट. व्हाट इज अ पॉइंट? बिकॉज पॉइंट हैज मोस्ट सरफेस चार्ज डेंसिटी, मोस्ट सरफेस चार्ज डेंसिटी. तो जो हमारा लाइटनिंग कंडक्टर इज अ पॉइंटेड, लाइटनिंग कंडक्टर इज अ पॉइंटेड ऑब्जेक्ट. नाउ this was the first concept, and the second concept is that is agar beta mere paas ek let's say mere paas do body mein beta right, ek body ke upar 54 charge hai aur ek body ke upar 14 charge hai right. agar let's say main in dono bodies ko touch karta hu ठीक है, तो क्या होगा, चार्ज एक बॉडी से दूसरी बॉडी के अंदर जाएगा बट वो कंप्लीटली नहीं जाएगा. चार्ज कब तक फ्लो करेगा, जब तक दोनों बॉडीज का पोटेंशियल सेम नहीं हो रहा. जैसे ही पोटेंशियल सेम हो जाएगा उसके बाद चार्ज का फ्लो नहीं होगा, उसके बाद चार्ज का फ्लो नहीं होगा. यहां तक तो यानी कि माय पर्पस इज टू ट्रांसफर दिस कंप्लीट चार्ज फ्रॉम दिस बॉडी टू दिस बॉडी. मैं यहां से यहां पर ट्रांसफर करना चाहता हूं ठीक है. तो हमने डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स लगाई बट हमारे को कोई सफलता हासिल नहीं हुई क्योंकि अगर मैं इसको टच भी करता हूं या तो डिफरेंट मेथड्स करता हूं, आई वाज नॉट एबल टू ट्रांसफर दिस Q2 चार्ज कंप्लीटली. मैं क्या चाहता हूं कि इस पर Q1 चार्ज है और ये पूरा का पूरा चार्ज, कुछ ऐसा प्रोसेस लगाएं कि ये पूरा का पूरा चार्ज यहां से उठ के इसके ऊपर आए, Q2 से उठ के Q1 इस बॉडी के ऊपर आ जाए, इसके ऊपर टोटल चार्ज आ जाए Q1 प्लस Q2 और इसके ऊपर चार्ज हो जाए. मैं ये करना चाहता हूं.
अब ये कैसे किया साइंटिस्ट ने, इस चीज को कैसे अचीव किया साइंटिस्ट ने, क्या देखा कि अगर लेट्स से मेरे पास कोई मेटेलिक बॉडी है, अगर मेरे पास कोई मेटेलिक बॉडी है, अगर मैं मेटेलिक बॉडी को चार्ज देता हूं, तो वो मेटेलिक बॉडी के चार्ज सिर्फ सरफेस पर आता है, उसके अंदर चार्ज, उसके अंदर चार्ज नहीं आता। ये बात बिल्कुल क्लियर है। इसीलिए जब हमने डेरिवेशन की थी तो उसमें हमने स्पेशली बोला था, जब हमने इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट की थी, हमने बोला था हम इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट कर रहे हैं कहां पर, फॉर अ नॉन कनेक्टिंग मटेरियल, नॉन कनेक्टिंग मटेरियल के बीच में हमारे पास जो था पॉजिटिव चार्ज था वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हुआ था ओवर द होल वॉल्यूम, इट वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर द होल वॉल्यूम, कहां पर, नॉन कनेक्टिंग मटेरियल। नॉन कनेक्टिंग मटेरियल में ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा, बट अगर यही मेरे पास मेटेलिक बॉडी होगी तो मेटेलिक बॉडी में क्या होगा, पूरा का पूरा चार्ज का क्या हो जाएगा, इट विल कम ऑन द सरफेस ऑफ द मेटेलिक बॉडी, वो अपने आप को घूम ले, क्योंकि देखो मेटल बॉडी के अंदर चार्ज मूव कर सकता, और क्योंकि मैं उसको पॉजिटिव चार्ज दे रहा हूं, क्योंकि मैं उसको पॉजिटिव चार्ज दे रहा हूं, तो पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज दूसरे पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करेगा और वो मैक्सिमम दूर जाना चाहता, और वो मैक्सिमम दूर कहां तक जा पाएगा, जितना उसका बॉडी का सरफेस है, क्योंकि वो बॉडी के सरफेस से बाहर नहीं ट्रेवल कर सकता, क्यों, क्योंकि एयर इज इंसुलेटेड, अगर एयर कंडक्टिंग होती तो ये चार्ज इनफिनिट डिस्टेंस पर अपने आप ही चले जाता, बट अभी यहां से बाहर नहीं जा सकता। अब जैसे एक डॉग है, डॉग को हमने बांध दिया एक चेन के साथ, तो डॉग फ्रीली मूव कर सकता है, कहां पर फ्रीली मूव कर सकता है, जितना उसका चेन का लेंथ है, उस चेन के लेंथ से बाहर नहीं हो जा सकता, इट विल फॉर्म अ सर्कल, वो सर्कल के अंदर ही मूव कर सकता है, सर्कल के अंदर जहां मर्जी मूव कर, और अगर वो मैक्सिमम फार अपार्ट जाने जाते हैं तो वो उसके सर्फेस ऊपर आ जाएगा चार्ज। यहां तक क्लियर है? तो अब साइंटिस्ट कहते हैं कि अगर लड़की इसके सर्फेस के ऊपर चार्ज आ जाता है, अगर तो लड़की इस बॉडी के ऊपर मैं चार्ज दे देता हूं, और अगर लड़की मैं इसको ट्रांसफर करना चाहता हूं, तो अगर मैं इन दो सर्फेस को टच करता हूं, तो कभी मैं ये पूरा का पूरा चार्ज यहां पर ट्रांसफर नहीं कर पाऊं, कभी भी ये पूरा का पूरा चार्ज यहां से यहां पर ट्रांसफर नहीं कर पाऊंगा। अब साइंटिस्ट कहते कि हमारे को एक चीज समझ में आई कि कंडक्टिंग मटेरियल के अंदर चार्ज नहीं आता, कंडक्टिंग मटेरियल के अंदर चार्ज नहीं आता, अगर मैं उसको कोई भी चार्ज दूंगा अंदर में किसी भी सरफेस को, एक कंडक्टिंग मटेरियल के अंदर वाले सरफेस को कभी भी मैं चार्ज दूंगा, तो हर बार अपने चार्ज को कहां पर भेज देगा, सरफेस पर भेज देगा, अपने चार्ज को कहां पर भेज देगा, सरफेस पर भेज देगा, वो अपने पास नहीं रखेगा। ये बात सभी को समझ में आ रही है? इट इज समथिंग लाइक दैट कि अगर लेट्स से हम एक एग्जांपल लेते हैं, लेट्स से एक हमारे पास ठीक है बैनर है, ठीक है बैनर मतलब भिखारी, राइट, और उसके हाथ में लोट है, राइट। अब बेसिकली हमने जो है भिखारी का लोटा खाली, ठीक है हमारे को दस आने, ठीक है अब जैसे वो स्टेशन पर है, ठीक है उन्होंने बड़ा दिया हुआ है, काफी लोग जो गुजर रहे हैं, हमने पैसा रख दिया, ठीक है हमने पैसा रख दिया, ठीक है अब उसने उठा लिया रख लिया, फिर दूसरा कोई निकल रहा था वो भी गाड़ी पुरुष आया, वो भी अगर खा लिया सालों का, उसने पैसे डाले उठाए ने वो भी उठा लिया जेब में डाल दिया, ठीक है फिर तीसरा बंदा निकलता है वो भी देखते खा लिया बेचारा गरीब में, ठीक है उसने भी डाले उसने भी खा लिया, और बाद में पता चलता है अगर कोई किसी को जाके देखे कभी कभी भिखारी भी ऐसे होते हैं जिनके खुद के अपने घर होते हैं और घर में एसी भी लगा होता है फ्रिज भी लगा होता है और आराम से आगे काम के लिए जा रहे हैं तैयार भी होते हैं जाके बैठ रहे, ठीक है तो देखा फिर भी लोटा खाली, पर वो क्या कर रहे हैं अब उस मनी को वहां पर तो खाली रख रहे हैं बट कहीं और इट इज समथिंग लाइक दैट कि अब हम क्या करेंगे कि अब मेरे पास अगर बेटा एक चार्ज कंडक्ट कर रहा है, अब साइंटिस्ट क्या कहते हैं हम एक शेल ले, शेल मतलब जैसे एक मेटेलिक स्फीयर है, मेटेलिक बॉडी है, ठीक है अब अगर लेट्स से मेरे पास एक बॉडी के ऊपर चार्ज है, लेट्स से क्यों चार्ज है, ठीक है अच्छा एक और बात बेटा याद रखना, जैसे कि यहां पर जैसे कि मेटेलिक बॉडी है ना, इसके अंदर सब पोटेंशियल इनसाइड पोटेंशियल इनसाइड सॉलिड मेटेलिक बॉडी, पोटेंशियल इनसाइड अ मेटेलिक बॉडी इज जीरो, उसके अंदर पोटेंशियल जीरो होता है, मेटेलिक बॉडी के अंदर पोटेंशियल क्या होता है जीरो, राइट।
अब ये मेरे पास एक मेटेलिक बॉडी है और मैं यहां से इस बॉडी के ऊपर चार्ज है क्यों, ये सेकंड बॉडी इसके ऊपर चार्ज कितना है क्यों चार्ज है सेकंड बॉडी के ऊपर। अब अगर इस बॉडी के ऊपर कुछ चार्ज पॉजिटिव चार्ज दे देता हूं तो इसका कुछ पॉजिटिव पोटेंशियल है, पॉजिटिव चार्ज मींस पॉजिटिव पोटेंशियल। अब मैंने क्या किया, मैं इसको इस बॉडी को इसके बाहर से टच नहीं करूंगा, मैं क्या करूंगा इस चार्ज को लेकर जाऊंगा इसके अंदर लेकर जाऊंगा और यहां से इस बॉडी के साथ टच करूंगा, इसको टच करूंगा। अब टच करने से क्या हुआ, इसका पोटेंशियल क्या है, हाई पोटेंशियल, इसका हाई पोटेंशियल है और इस तरफ से इसका पोटेंशियल कितना है जीरो पोटेंशियल। तो चार्ज कहां से कहां पर फ्लो करेगा, करंट कहां से कहां फ्लो करेगा, फ्रॉम हाई टू लो। तो यहां से ये जो पॉजिटिव चार्ज है, ये यहां से पॉजिटिव चार्ज किसने दिया, अंदर वाले सरफेस को, इसने इसने चार्ज किसको दिया, अंदर वाले सरफेस को, बड़ा अंदर वाला सरफेस अपने पास तो चार्ज रखता नहीं है, ये चार्ज किसको दे देता है, आउटर सरफेस को चार्ज देता है, तो आउटर सरफेस के ऊपर चार्ज आ गया। अब ऐसी करके मैं एक और चार्ज पार्टिकल लेकर आऊंगा, मैं उसको अंदर इसके बाहर भी टच करूंगा, इस स्फीयर के कहां पर टच करूंगा, अंदर टच करूंगा, और मैं जैसे इसके यहां पर अंदर टच करूंगा ये खाली है, इसका पोटेंशियल अभी भी जीरो है, मैं इसको टच किया इसने सारा का सारा चार्ज कहां पर भेज दिया बाहर। और इस तरीके से मैं जितना मर्जी चार्ज यहां पर ले आऊं, जितना मर्जी यहां पर चार्ज टच करूं और उतना चार्ज ये बाहर उसको भेज दे, ये फिर यहां पर चार्ज जीरो का तीन। अगर हाँ बेसिकली अब क्या है बेटा, अगर जैसे मैं वही बात कर रहा था, अगर बेटा जैसे मेरे पास ये अनचार्ज बॉडी है, ठीक है, लेट्स सी मेटेलिक बॉडी है और इसके पास बेटा मैं चार्ज बॉडी लेकर आता हूँ, लेट्स सी पॉजिटिव चार्ज है, मैं इसके साथ एक जोड़ा के टच करता हूँ, ठीक है, तो लेट्स सी इसके ऊपर कुछ चार्ज आ गया, इसके ऊपर कुछ चार्ज आ गया, इसके पेरिफेरी के ऊपर यहाँ पर इसके ऊपर चार्ज आ गया, ठीक। अब जैसे अगर लेट्स सी नेक्स्ट टाइम मैं एक और बॉडी लेकर आता हूँ, ठीक है, तो नेक्स्ट टाइम अगर मैं आपको इसको टच करूंगा, ठीक है, चलो फिर से भी थोड़ा सा चार्ज आ गया, बट जब एक बार इसका पोटेंशियल रीच हो गया ना, उसके बाद अगर मैं जितना भी चार्ज लेकर आना उसको एक हायर वैल्यू का चार्ज लेकर आना, हायर वैल्यू का चार्ज तो मैं नहीं लेकर आ सकता हूँ, मैं बकेट के अंदर पानी को लेकर आ सकता हूँ, बात समझ रहे हो ना, बेसिकली समथिंग विच वी कैन बाय इन स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी, एकदम से एक एक ज्यादा सारा नहीं लेकर आ सकता चार्ज, इसको मैं पूरा चार्ज देना चाहता हूँ, जैसे मैं इसको 10,000 कूलम चार्ज देना चाहता हूँ, राइट, मैं इसको 10,000 कूलम चार्ज देना चाहता हूँ, ठीक है, तो जैसे मैं पहले और मैं चार्ज से लेकर आ सकता हूँ, जैसे मैं 2 कूलम के चार्ज लेकर आ सकता हूँ, राइट। और जैसे हमारे को खाना खाना है, राइट, हम खाने के लिए, ठीक है, वी हैव बायर 10 kg वीट, ठीक है, अब उसको 10 kg भी एक भी तो नहीं खा सकते ना, धीरे धीरे लेकर खा सकते हैं ना, राइट। सिमिलरली हम जो चार्ज लेकर आते हैं एक पर्टिकुलर बॉडी के ऊपर चार्ज लेकर आ सकते हैं, वो हम थोड़ा सा चार्ज लेकर आए, ठीक है, पहले पहले इसके ऊपर चार्ज आएगा बट उसके बाद एक घंटे बाद क्या होगा, फिर वो रिपल्शन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि ये भी पॉजिटिव चार्ज है, ये भी पॉजिटिव चार्ज है, फिर वो रिपल्शन स्टार्ट हो जाएगा, जितना चार्ज इसके ऊपर बढ़ता जाएगा, जितना चार्ज बढ़ता जाएगा उतना रिपल्शन और बढ़ता जाएगा, उतना और चार्ज देना डिफिकल्ट होता जाएगा। कम तो ना, मैं वही बात बोल रहा था कि पहले थोड़ा चार्ज देना तो इजी है, कुछ सेवरल पोटेंशियल तक तो इजी है, बट अगर मेरे को लेट से 10 × 1,000,000 गोल्ड देना या 2,000,000 गोल्ड देना, देन इज अ डिफरेंट क्लास। यहां तक क्लियर प्रश्न है? अब बेटा इसी प्रिंसिपल, इन्हीं दो प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड देन पॉइंटेड एज, और अगर हम एक कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर टच करते हैं तो पूरा का पूरा चार्ज उसके सरफेस पर आ जाता है, इसी दो प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड है हमारा वेंडीग्राफ जनरेटर, ठीक है। अब ये वेंडीग्राफ जनरेटर का कंस्ट्रक्शन कैसे है, इट इज अ वेरी सिंपल कंस्ट्रक्शन, इट इज अ 2 पिलर्स एंड ये 2 पिलर्स कौन से हैं, इंसुलेटिंग कॉलम है, इंसुलेटिंग कॉलम यानी दीज आर द नॉन कनेक्टिंग मटेरियल्स, इनमें से चार्ज फ्लो नहीं करता, राइट। और यहाँ पर इसके ऊपर हमने एक बहुत बड़ा सा डॉम रखा, दैट डॉम इज अ मेटेलिक डॉम ऑफ फ्यू मीटर्स, और मेरे को इस मेटेलिक डॉम को चार्ज करना है। इसको हमने चार्ज कैसे किया, हमने एक यहाँ पर एक सिस्टम बनाया, यहाँ पर इसके डॉम के अंदर, ठीक है, यहाँ पर एक पुली P1 है, एक पुली P2 है, एंड दीज पुलीज आर रन बाय अ मोटर, ठीक है, मोटर के साथ पुली को कनेक्ट करके।
और यहां पर इस पुली के ऊपर हमने क्या लगाया, दैट इज बेड ऑफ इंसुलेटिंग मटेरियल लाइक सिलिकॉन रबर, लाइक सिलिकॉन रबर, सिलिकॉन रबर के ऊपर हमने इसके ऊपर बेड चढ़ा दिया उस चीज। अब बेसिकली हमने यहां पर क्या कनेक्ट किया, एक हाई वोल्टेज डिवाइस कनेक्ट किया, ठीक है। हाई वोल्टेज यानी हाई वोल्टेज के साथ यहां पर इस चीज को हम बोल रहे हैं ब्रश वन, ब्रश वन मतलब इसके यहां पर पॉइंटेड एज है, एंड पर क्या है पॉइंटेड एज, ठीक है। शार्प पॉइंटेड मेटल फॉर्म्स, दो मेटल फॉर्म्स है, एक यहां पर और एक यहां पर। जो सा ये मेटल फॉर्म है दिस इज कॉल्ड स्प्रे फॉर्म, और ये वाला जो सा मेटल फॉर्म है दिस इज कॉल्ड कलेक्टिंग फॉर्म, दिस इज कॉल्ड कलेक्टिंग फॉर्म। कैसे वर्क आउट करते हैं ये, अब बेसिकली यहां पर देखिए सिल्क है, यहां पर क्या है सिल्क, और यहां पर बेटा हमने बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज लगा दिया, बहुत सारा, ये रबर है कुछ भी है, तो क्या हो गया, अब यहां पर बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, यहां से कुछ बेल्ट से इस जगह पर जैसे बेल्ट है, इस बेल्ट से कुछ इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच लेगा, यहां से कुछ इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच लेगा। अगर इस बेल्ट से कुछ इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच लेगा तो इस बेल्ट से इस जगह पर ये चार्ज भी मूव नहीं कर रहा, ठीक है, ये चार्ज अभी इसी जगह पर लोकलाइज रहेगा, इस जगह के ऊपर चार्ज आ जाएगा। अभी हमने बेल्ट को मूव करना स्टार्ट नहीं किया, हमने यहाँ पर बहुत ज्यादा हाई वोल्टेज लगाया, हाई वोल्टेज लगाने के कारण इसके ऊपर यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, क्योंकि ये पॉइंटेड एज है, पॉइंटेड एज के ऊपर बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है, तो एक चीज के क्या हुआ, उस पॉइंटेड एज पॉजिटिव चार्ज ने वहां से इलेक्ट्रॉन्स को खींच लिया, उस जगह से इलेक्ट्रॉन्स को खींच लिया बहुत सारा, तो बेल्ट के ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। बट अब ये बेल्ट कौन सी है, बेल्ट इंसुलेटिंग मटेरियल की है, तो जो बेल्ट चार्ज रहेगा ये पड़ा रहेगा, ये चार्ज मूव नहीं करेगा। फिर हमने मोटर को ऑन किया, मोटर को ऑन करने से क्या हुआ, अच्छा ये भी ऑन है, ठीक है, तो मोटर को ऑन करने से क्या हुआ, ये चार्ज ऊपर को मूव करना स्टार्ट किया, ये चार्ज ऊपर को मूव करना स्टार्ट किया, और ये ऊपर को मूव करते करते जब ये यहाँ पर कलेक्टिंग पंप पर आया, कलेक्टिंग पंप इस मेटल डॉग के इनर सर्फेस के साथ कनेक्टेड, इनर सर्फेस के साथ कनेक्टेड, तो कलेक्टिंग पंप क्या करेगी, इन पॉइंटेड एज की हेल्प से यहाँ से पॉजिटिव चार्ज उठा लेगी, यहाँ से पॉजिटिव चार्ज उठाएगी और ये मेटल अंदर वाले सर्फेस पर लेकर आएगी, और अंदर वाला सर्फेस कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, उसके आउटर सर्फेस पर डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। इस वे से ये हाई वोल्टेज लगी रहेगी, ठीक है, और ये पुलिस मूव करती रहेगी, तो इस तरीके से ये चार्ज ऊपर जाता जाएगा, और चार्ज जाता जाएगा, और चार्ज जाता जाएगा, जाता जाएगा, जाता जाएगा, और ये सारा का सारा चार्ज कहाँ पर एक्यूमुलेट होता जा रहा है, इस मेटल के डॉम के ऊपर ये चार्ज एक्यूमुलेट होता जा रहा है, ठीक है। और इसको हमने एक ग्राउंडेड स्टील टैंक के अंदर रखा होता है, इसके अंदर इनर्ट गैस फ्री होती है, ताकि कोई भी चार्ज हमारा एयर के अंदर या कहीं और स्पेस ना हो। यहां तक सभी को समझ में ठीक है। अब हुआ क्या, हम इस मेटल डॉग के ऊपर बहुत सारा चार्ज लिया है, कैसे लेकर आए, इसका वर्किंग सभी को पता चला, प्रिंसिपल पता चला, ठीक है। अब इसके यूजेस क्या है, अब लेट्स से यहाँ पर बहुत सारा पोटेंशियल है, बहुत ज्यादा हाई पोटेंशियल है। अब अगर मैं लेट्स से यहाँ पर एक हीलियम का पार्टिकल रखता हूँ, यहाँ पर क्या रखता हूँ, एक हीलियम पार्टिकल रखता हूँ, सोर्स हीलियम पार्टिकल के जी पॉजिटिव रखता हूँ, H2 पॉजिटिव होगा, सॉरी H2 पॉजिटिव, मैं हीलियम अल्फा पार्टिकल लेकर आया। अब यहाँ पर बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज इस हीलियम पार्टिकल को क्या करेगा, रिपेल करेगा, जब ये चार्ज हो गया मैं सोल इस जगह पर हीलियम पार्टिकल को लेकर आऊंगा, ये हीलियम पार्टिकल रिपेल करेगा, रिपेल करने के कारण इसको हम फ्री छोड़ देंगे, तो एकदम से अपनी स्पीड को रिपेल होने के कारण एकदम से अपनी स्पीड को गेन करेगा, करेगा, और यहाँ पर हमारा क्या होगा, टारगेट होगा, टारगेट कैन बी एनी अकॉर्डिंग टू द यूज, उसको कहाँ पर यूज करना चाहूंगा। बात समझ, फॉर एग्जाम्पल मोटर, मोटर का फंडा क्या है, फंक्शन क्या है, कि अगर हम इलेक्ट्रिसिटी लगाते हैं वो मैकेनिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होती है, वो टर्न करती है। अगर लेट्स सपोज उसके साथ फैन के ब्लेड लगा दूंगा, इट विल बिकम अ फैन। अगर लेट्स सपोज मोटर के साथ में क्या लगा दूंगा, एक व्हील लगा दूंगा, इट विल बिकम अ कार। अगर मैं किसी मोटर के साथ मैं एक बेल्ट लगा देता हूँ, बेल्ट के साथ एक ग्लास कनेक्ट कर देता हूँ, इट विल बिकम ऑटोमेटिक ग्लास, कार का जो सा होता है ना, कार में अपने शीशा ऊपर चढ़ जाता है, नीचे चढ़ जाता है, बैक पैक जो बटन, तो वो कैसे होता है, उसके अंदर मोटर लगी, व्हेन वी प्रेस मोटर टर्न्स, राइट। या अगर ऐसे मेरे को किसी चीज को कटिंग करना है किसी चीज का, तो मोटर, ठीक है, वो वैसी घूम रही है, उसके आगे ब्लेड्स लगा दिए तो वो कटिंग कर देगी,
सिमिलरली अब यहाँ पर हमारे पास एक्सेलरेटेड पार्टिकल आ गए, अब ये टारगेट है हमारा, अगर लेक्चर में हमारे किसी कैंसर सेल्स को ठीक करना है तो हम कैंसर सेल्स के ऊपर हिट करवा देंगे, अगर लेक्चर कोई रिएक्शन करना है ठीक है वहाँ पर यूज कर लेंगे, और देयर आर मेनी एक्सपेरिमेंट्स इन केमिस्ट्री ठीक है व्हिच वी रिक्वायर हाई एनर्जी पार्टिकल्स दैट वी गेट फ्रॉम द पेंटीग्राफ जनरेटर। सभी को समझ में आया? अब हमारे पास बेटा इसका एक एक्सपेरिमेंट भी है ठीक है, पेंटीग्राफ जनरेटर के ऊपर इसके इसके ऊपर बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है, बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है ठीक है। अब एक पेंटीग्राफ का सिंपल भी आता है डेमो पीस राइट, उसका छोटा साइज होता है राइट। तो अगर इसे इसके ऊपर बहुत सारा चार्ज है, अगर देखो मैं इसके मेटल डॉग को टच करता हूँ अपने हैंड से ठीक है, और अगर मैं इंसुलेटर के ऊपर नहीं खड़ा आई एम टचिंग विद द ग्राउंड ठीक है, तो ग्राउंड इज एट जीरो पोटेंशियल, अगर मैं इसको टच करूंगा आई विल फील अ लार्ज अमाउंट ऑफ शॉक, मेरे को बहुत ज्यादा करंट लगेगा क्यों, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारा चार्ज है, वो सारा का सारा चार्ज मेरी बॉडी से फ्लो पे जाएगा, अगर मेरी बॉडी से फ्लो पे जाएगा इट विल बी वेरी हजार्डस फॉर अस, करंट सभी ने फील किया होगा थोड़ा सा करंट लगता है वेरी डेंजरस राइट, अच्छा अब अगर बेटा देखे ठीक है, अगर देखे मेरे को टच करना है या किसी को भी टच करना है ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल ही शुड स्टैंड ऑन अ इंसुलेटिंग स्टैंड या इंसुलेटिंग मटेरियल या एक वुडन बॉक्स ले लो, वुडन बॉक्स के ऊपर खड़े हो जाओ, फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ वुडन बॉक्स राइट एंड इट इज अ इंसुलेटर ठीक है। अच्छा अगर मैं इसको टच करूंगा राइट, या अगर कोई भी स्टूडेंट इसको टच करेगा तो क्या होगा, इतना सारा पॉजिटिव चार्ज है तो पॉजिटिव चार्ज उस बॉडी के अंदर भी आ जाएगा, उस बॉडी के अंदर भी पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब जो हमारे हेयर्स है, हेयर्स आर इंसुलेटर, हेयर्स आर इंसुलेटर ठीक है। अब बेसिकली सभी बालों के ऊपर भी, सभी बालों के ऊपर भी कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अच्छा अगर दो बाल है और उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो दोनों बाल आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे, तो वो सभी बाल क्या हो जाएंगे, खड़े हो जाएंगे ठीक है। देखो जैसे उसके बाल तो पहले खड़े हैं ठीक है, उनके बाल ऐसे खड़े खड़े जैसे नितिन के बाल है ठीक है, अब अगर हम उसको डिटेल इसको पकड़ेगा तो उसके बालों का स्टाइल बन जाएगा, जैसे वो होता है ना ओके बेटा देखते